वीर जी की हाल ठीक ठाक हो? लो जी वीर जी माशाल्लाह शो कर लो तो राबता फिर करो। तगड़ा कबूतर का सैटअप आ गया 30 पीसा का। हर बंदे नूं पता तगड़े ते म्यारी कबूतर लियाई दे। ठीक है, शो कर लो तो राबते टाइमो टाइम करो। 30 पीसा का सैटअप है 30 का। जी शह वीडियो च विखानी है देनी हो ये धोखा फ्राड कोई नहीं। जड़ा करेगा धोखा तो होइएगा औखा। ब्रांड कबूतर आ गए, हर बंदे नूं पता डेली वीडियो लाई दी है तो डेली कबूतर सेल करी दे। ठीक है ना, जी शह वीडियो विखानी है देनी वही है जिन्हें आप आके खड़ने होंगे आप आके लाइए। ठीक है ना, कारगो की सहूलत मौजूद है। कबूतर हर बंदे नूं पता तगड़े ते म्यारी लाई दे। ठीक है ना, हर बंदे नूं पता है तो डेली वीडियो लाई दी है। शौक करो तो राबते टाइमो टाइम करो। ठीक है ना, यह माशाल्लाह देखो तगड़ा सैटअप अज फिर आ गया। तो तवार का दिन माशाल्लाह ते कबूतर तगड़े ते म्यारी। हर बंदे नूं पता तवार ते खासकर जुम्मा ये कबूतर डेली वीडियो लानी होंदी है। ठीक है, तगड़े कबूतर माशाल्लाह शौक करो तो राबते टाइमो टाइम करो। 600 रुपये पर फाइनल 18,000 का पैकेज होएगा। ठीक है, शौक कर लो तो राबते टाइमो टाइम करो। नंबर 0320 62 41 254। लोकेशन डस्का ते कारगो पूरा पंजाब। है माशाल्लाह परिंदे ने। ठीक है, शौक कर लो तो राबते टाइमो टाइम करो। लोकेशन डस्का ते कारगो पूरा पंजाब। नंबर 0320 62 41 254। लोकेशन डस्का ते कारगो की सहूलत मौजूद है। ठीक है, जी शह वीडियो च वहानी है देनी हो ये धोखा फ्राड कोई नहीं।